हेलो फ्रेंड, मैं हूं रोहित और बारिश के मौसम में बीमारियां बिन बुलाए मेहमान की तरह दस्तक देती है। डॉक्टरों का कहना है कि बारिश के चलते कई जगहों पर जलभराव और गंदगी से मच्छरों और खतरनाक बैक्टीरिया जन्म लेते हैं। पानी और हवा के जरिए ये बैक्टीरिया खाने और शरीर तक पहुंचते हैं और हम बुखार व फ्लू जैसी बीमारियों की जकड़ में आ जाते हैं। लेकिन अगर थोड़ी सावधानी बरती जाए तो इन बीमारियों से बचा जा सकता है। दुनिया के कुछ बड़े डॉक्टर मानसून में होने वाली बीमारियों को 3 श्रेणियों में बांटते हैं। नंबर 1, सामान्य बुखार और जुकाम। वायरल बुखार मौसम बदलने के साथ वातावरण में आए कीटाणुओं से होने वाले बुखारों को कहते हैं। ये हवा और पानी के जरिए फैलते हैं। सामान्य बुखार किस तरह का है ये वायरस के प्रकार पर निर्भर करता है। इतने अलग अलग वायरस जांचने के लिए बहुत ज़्यादा टेस्ट उपलब्ध नहीं है। वैसे तो इनमें सिर्फ बुखार ही आता है, लेकिन कुछ में खांसी और जोड़ों में दर्द भी हो सकता है। लेकिन ये फ्लू, डेंगू या चिकनगुनिया नहीं होते हैं। बुखार 3 से 7 दिनों तक रह सकता है। ये वायरस पर निर्भर करता है। अगर हमें इस वायरस से बचने के तरीके पर ध्यान दें तो साफ सफाई बचाव का सबसे अच्छा तरीका है। खाने से पहले हाथ धोना सबसे ज़्यादा जरूरी है। कहीं ना कहीं हम इसमें लापरवाही कर जाते हैं। डाइट अच्छी रखें, ताज़ा खाना और फल खाएं। बाहर का खाना भी खाने से बचें और बासी खाना ना खाएं। नंबर 2, फ्लू। इस समय सबसे ज़्यादा फ्लू देखने को मिलता है, जिसे फ्लुएंजा भी कहते हैं। इसी दौरान स्वाइन फ्लू भी फैलता है। ये फ्लू का ही एक प्रकार है, लेकिन ये ज़्यादा घातक होता है। जांच के बाद ही पता चलता है कि कॉमन फ्लू है या स्वाइन फ्लू। इसमें जुकाम, खांसी होती है, तेज बुखार आता है और जोड़ों में दर्द होता है। इससे सांस की मशीनों की भी जरूरत पड़ जाती है। ज़्यादातर लोग जुकाम और गले की परेशानियों को लेकर आते हैं, जो कॉमन फ्लू के भी लक्षण होते हैं। कॉमन फ्लू 5 से 7 दिनों तक रहता है। दवाई लेने के बाद भी ठीक होने में इतना समय लग जाता है। जुकाम, खांसी ठीक होने में 10 से 15 दिन भी लग जाते हैं। अगर फ्लू से बचने के तरीके पर ध्यान दिया जाए तो डॉक्टर कहते हैं कि फ्लू से बचाव के लिए वैक्सीन लगानी होती है। जैसे कि ये बीमारियां हर साल आ जाती हैं, तो आप वैक्सीन लगाकर इससे बच सकते हैं। वैक्सीन के बावजूद भी अगर फ्लू होता है तो उसका असर बहुत कम होता है। उसके अलावा इन दिनों में भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से आप बच सकते हैं। ऐसी जगहों पर बीमारियां व्यक्ति के खांसने या छींकने से दूसरे लोग संक्रमित हो जाते हैं। फ्लू छूने से भी फैलता है, जैसे कि किसी ने छींकते वक्त अपने चेहरे पर हाथ रखा हो और फिर उसी हाथ से कुछ और छू लिया हो। जब आप उस चीज के संपर्क में आते हैं तो आपको भी बीमारी होने की आशंका होती है। नंबर 3, चिकनगुनिया और डेंगू। ये भी वायरस से होने वाली बीमारियां हैं, लेकिन ये वेक्टर बॉर्न डिजीज है जो मच्छर के काटने से होती है। इसमें जोड़ों में दर्द के साथ तेज बुखार आता है, साथ ही उल्टियाँ और सिर दर्द होता है। चिकनगुनिया में जोड़ों में दर्द ज़्यादा तेज होता है, लेकिन दोनों में ही शुरुआती 2 या 3 दिन काफ़ी तेज बुखार रहता है। डेंगू में प्लेटलेट्स कम होने के कारण शरीर पर चकत्ते हो जाते हैं, जिन्हें रेसेज कहते हैं। चिकनगुनिया या डेंगू के लिए भारत में कोई वैक्सीन नहीं है। विदेश में डेंगू के लिए वैक्सीन पर ट्रायल चल रहा है। अगर इस वायरस से बचने के तरीके पर ध्यान दिया जाए तो घरों को साफ रखना चाहिए। कूलर, चिड़िया के बर्तन, गड्ढे, गमलों और टायर आदि में ज़्यादा दिनों तक पानी इकट्ठा ना होने दें। इनमें मच्छर पनपने लगते हैं। पूरी बाजू के कपड़े पहने, खासतौर पर बच्चे इस बात का जरूर ध्यान रखें। तो ये थे कुछ 3 वायरस और उनके बचाव जो बरसात के मौसम में फैलते हैं। उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिला होगा। तो लाइक करिए इस वीडियो को और शेयर कीजिए इस वीडियो को अपनों के साथ, ताकि ये इन्फॉर्मेशन उनके पास भी पहुंच सके। और इसी तरह के मिस्टीरियस और साइंस एजुकेशन वीडियो देखने के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट एपिसोड में। जब तक के लिए जय हिंद।